अब ज्यादा कैरेमली, ज्यादा टेस्टी, तो ज्यादा लालच तो होगा ही। ओरिजिनल इन्फ्लुएंसर तत्व जल्दी बनाइए। लाइट तो चालू कर दो। People के ओरिजिनल सोल्यूशन। ये क्या एक पार्सल आ चुका है, ख्याल हमने के ना रखा था और नहीं रखी। पापा ने मंगवाए थे। मेरे पास स्वास्थ्य खातिर आवश्यक ये साउंड कम करो टीवी का। सोयाबीन ऑयल। पापा ने ऑर्डर किया था ना? चलो पंच लाओ तो खोलते हैं क्या है। देखते हैं क्या इतना बड़ा सा पैकेट में क्या है गाइस, बहुत भारी है। कैसे कैसे पैकिंग करते हैं। तब से लाइट चालू करते तो अच्छा नहीं होता है। पार्सल आया था अंधेरा अंधेरा में दिखाया थी वीडियो। खोलने में लगता है इसको लगेगा टाइम। हाँ ना, कैसे उसका पैकेजिंग देख सकते हो गाइस, पूरा लगता कैसे है किए हो हैं। गया। पैकेजिंग देख सकते हो। कितना महंगा और फाड़ना पड़ेगा। कैची लेकर आ, कैची आज तक खुल जाएगा। आज कब तो खुलेगा। कहाँ से मंगवाए थे देखते हैं। काटना पड़ेगा इसको। इसमें क्या आया है मुझे पता है, क्या क्योंकि हम कल रात को ऑर्डर किया था। मतलब कल रात को ऑर्डर किया था, कल नहीं परसों किया था, आज आ गया। बढ़िया बना के पैकिंग किया हुआ है। मस्त पैकिंग किया हुआ है ना। चलो इसके अंदर से निकला। जल्दी ओपन करो जल्दी, Oh my फटाफट फटाफट फटाफट। पैकेजिंग में क्या निकलेगा। कितना पैकिंग हुआ है सोच लो। जैसे लगे सोना चांदी है नेकलेस मंगाए हूँ। नेकलेस ऊपर का ऐसे फूल गया है। नेकलेस ऐसे फूल जाता है। बॉक्स में कौन देता है, कार्टून बॉक्स में नेकलेस। ये कैसे पैकिंग करके दिए हैं। एक मैचिंग मंगाए। तुम बोलो मत, खोलो जल्दी। फिर अंदर पैकिंग। अंदर पैकिंग। ओह माय गॉड। इतना बढ़िया से दिया है पैकिंग करके ना। देखो ये चीज मंगाए हैं। ये है ये तो खोलने में लगता है इतना टाइम, मेरा टाइम लॉस हो गया है। इतना कचरा। ये सारे रेपर देख सकते हो, इतने सारे रेपर। ये कार्टून बॉक्स। बड़ा सामान आता है ना, ऐसे ही पैकिंग करके देना चाहिए, क्योंकि वो लोग को जैसा ये करते हैं ना। दिखाओ तो। ये वाला। ओ माय गॉड। अच्छा ये ऐसे करो, सीधा है कैपिटल आया। पूरा खराब कर दे डिब्बा का। दीवार में ये वाला। हाँ सबको पता है ये। खोलते हैं देखते हैं कैसा। कोई चीज आता है ना पहले खोल के ही चेक कर लेती हूँ। हाँ चेक वीडियो के तो चक्कर करना में चाहिए। कि हाँ वीडियो बनाएंगे तब बाद में देखेंगे, इसे चक्कर में फिर ये हो जाता है। देखो अच्छा आया है। ये दिया हुआ है, इसमें आया है ये वाला। थोड़ा चेक कर लेते हैं ना, चेक कर लेते हैं। ये भी एक दिया है और इसका चेक करके देखते हैं। चलो चेक करते हैं। ओह माय गॉड। मैं भी कर लूंगी। उसके अंदर ये। अरे बाप रे, कहाँ गई बराबर है। है। इसको उसके अंदर रखने के Oh बाद my God. हॉल में क्योंकि देखो हमारे पास ये नहीं था ना,
तो कभी भी ऐसा हमारा जब घर का काम चलता था ना, तो अब वो ये सारा हुआ था। अभी कहीं कुछ ऐसा दीवार में ऐसा फोटो कि कोई ऐसा चिपकाने के लिए, कहीं लगाने के लिए, लटकाने के लिए ऐसे होता है ना, तो हमको नहीं ये होता था किसी से मांगने जाओ और किसी को बुलाओ, ऐसे होता था। तो हमारा पास आ गया, हम कभी भी कहीं भी दीवार में कहीं भी गड्ढा कर सकते बना के आप कुछ भी लगा सकते हैं। ये सबसे अच्छा इजी रहता है, अच्छा रहता है। अपने घर में रखो तो सब रोज मतलब रेगुलर के लिए, मतलब ऐसा नहीं कि एक दिन का और रहेगा, जैसा रेगुलर के लिए कभी भी हमको काम आ सकता है। दूसरे से मांगने से अच्छा अपने घर पे ला के रखो। और ये हम फ्लिपकार्ट से मंगाए हैं। फ्लिपकार्ट? हाँ, फ्लिपकार्ट से मंगाए हैं। इसमें मंगाने से मतलब वो आता है, जल्दी आ जाता है। तो ऐसे रख देंगे, फिर मेरे हॉबी आएंगे तो रात को देखेंगे इसमें क्या है। थोड़ा देख लेते हैं। इसके अंदर ये बक्सा दिया हुआ है, कील होंगे शायद। क्या होगा, हो सकता ये जैसा हम पढ़ते हैं ना, कंपास। कंपास ऐसा हुआ है। ज्योमेट्री बॉक्स। देखो ये भी ये दिया है जैसा उसके अंदर ये करे। ये छोटा सा एक दिया हुआ है, तो देखो छोटा सा लाइटर जैसा, ये पता नहीं क्या है। सारा दिया हुआ है, एक भी खो जाएगा तो फिर मिस हो जाएगा। रे भाई कितना कुछ पेन दिया जैसा हुआ है। ये क्या है ये? हाँ, ये भी एक दिया हुआ है, इसी में रख देते हैं ना, जगह ही होगी ना। और ये सब पता नहीं क्या क्या है, आई डोंट नो। चलो ये बस कैसे था, इतना जैसे सारा कि पार्सल, ये नहीं हो रहा है। इतना सारा पार्सल, एक पार्सल देखो ना, ये कैसे अभी था सेटिंग होके, अभी नहीं हो रहा है। कर दो। कोई देखे सोचे कि इतना सारा पार्सल मंगवाए हैं, बट एक ही पार्सल में इतना सारा आया हुआ है। बहुत सारा पैकेजिंग। वो था कितना अच्छा चलो था। चलो फिर आप लोग के साथ मिलते हैं। देखते हैं गाइस, आज हम आए हैं एक जगह पे, रील्स बनाने के लिए आए थे। बट थोड़ा वीडियो बना देते हैं, क्योंकि मैं इधर से ज़्यादा तरफ आके रील्स ही बनाती हूँ। घर के अंदर इतना अच्छा नहीं लगता है रोज़ रोज़ वही एक ही जगह में बनाने के लिए। तो आज ये एक ही जगह पे आई हूँ, तो इधर से इतना गाड़ी वाड़ी आता जाता है कि वीडियो बनाने में थोड़ा शर्म लगता है, फिर भी बना देते हैं। तो देख सकते हैं इधर का रास्ता ऐसा ही है, रोड। और इधर भी देख सकते हैं, मेरे पीछे भी आ रहा है रिक्शा। इधर गाड़ी आता जाता रहता है, लाइटिंग भी ज़्यादा हो जाता है। तो अभी हम जा रहे हैं रिटर्न घर पे, जाके फिर आप लोग के साथ मिलते हैं। चलो। और ये जो लोग दिख रहे हैं, ये लोग भी आए रील्स बनाने के लिए। क्यों भाग रहा है? ये भी रील्स बनाने आए हैं। मेरा तो रील्स ही हो गया है, ये लोग बना रहे हैं, मेरा तो मैं बना ली। और इधर ये जो सारा ये है ना, ये पता नहीं बोर है, कच्चा कच्चा बोर है। हाँ, तो पूरा पेड़ में ही भरा हुआ है। ये छोटे छोटे है, अभी बड़ा हो जाएगा तो खाने में बहुत मज़ा लगेगा, अच्छा लगेगा। तब तक पकेगा, टाइम लगेगा, अभी तब बच्चा हुआ है। बड़ा हो जाएगा तो अच्छा लगेगा खाने में। ऊपर थोड़ा करें, देख सकते हैं, जूम करके दिखा देते हैं कितना सारा बोर है। माय गॉड, कितना बड़ा, पूरा भरा हुआ है। हाँ, कितना है। इधर रास्ता है ना, तो आते जाते हैं सब तो तोड़ देते हैं यहीं से। हम लोग एक लेकर लगाएं क्या? अरे ये तो इतना बड़ा जंगल जैसा होगा, तो इसको कहाँ से इतना फैल के तो कितना अच्छा लग रहा है। और इधर भी रोड है, तो गाड़ी आता जाता रहता है। और ये साइड में सब खेती है, ये भी खेती है और ये रोड है, तो सारा ही मतलब ऐसे ही आता जाता रहता है। अभी हम रिटर्न जा रहे थे घर पे, तो अभी देख सकते हैं, अभी इधर से गाड़ी आता जाता रहता है। और ये रील्स बनाने आई है। अभी चलो चलते हैं। डिनर कर रहे हैं नाइट में। क्या खा रहे हो? खिचड़ी और पापड़ और कांदा। और ये मेरा बेटा पढ़ रहा है अभी मोबाइल से, मतलब वो ऑनलाइन पढ़ाई करता है। वो मतलब वो
सच मार के उसमें से होमवर्क कर रहा है और ये इधर होमवर्क कर रहा है और ये भी इधर से डिनर कर रहा है। और आज हमारा पूजा था तो देख सकते हैं आज पूजा था हमारा। मस्त मस्त और सब So beautiful. तो खाना ठंडा हो जाएगा जल्दी। Just looking जा like जा खाओ खाओ जल्दी so ठंडा हो जाएगा। tender, so orange color. Wow, wow. पढ़ो पढ़ो, पढ़ने के बाद वो खाएगा। देखो ऐसे और ये भी ऐसे ऐसे खाना है पापड़ के ऊपर रख के। अरे खाओ अपने डिजाइन बना के। और इधर टीवी चालू है छोड़ना ही पड़ेगा जो देख रहे हैं। चलो गाइस